हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पीर खान। आइए आज आपके सामने हम लेकर आए हैं नई नवीली छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी दुल्हन जिसका नाम है मिड्डी कीबोर्ड जिसको बोल रहे हैं। और थोड़ा पुराना मॉडल है और इंटरनेट से मैं बहुत दिनों से इसे ढूंढ रहा था, देख रहा था और मुझे ये मॉडल अच्छा लगा थोड़ा। एम ऑडियो का मिडी कीबोर्ड है ये। और आइए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और कुछ फंक्शन इसके आप देख लीजिए अभी, और बाद में इसको कंप्यूटर के साथ में ज्वाइन करेंगे जब तो तभी आपको बताएंगे, क्योंकि ये लैपटॉप या कंप्यूटर में ही बजेगा, ऐसे ये इसमें कुछ नहीं बजेगा ये। और मुझे इसका मॉडल अच्छा लगा और जो कंट्रोल इसके बटन है वो मुझे अच्छे लगे। और ये बहुत पुराना मॉडल है और अमेज़ोन पे ढूंढ ढूंढ के मैंने देखा इसको और मुझे सबसे अच्छा यही मॉडल लगा, इसके लिए मैंने ये मंगाया है और आज हमारे पास पहुंच चुका है। और इसका हम करते हैं अनबॉक्सिंग, आप देख लीजिए और बाद में नेक्स्ट वीडियो में आपको कंप्यूटर के साथ में ज्वाइन करके इसके फंक्शन आपको बताएंगे। तो आइए इसको देखते हैं। फिर भी चुप पकड़ के चिक्को इसके साथ में ये बुक भी दिया है तो रखते हैं। और ये केबल भी है इसके साथ में, केबल आया है ये डाल देते हैं। और ये इसका बिल है साथ में 9,202 टोटल है। इसको रखते हैं साइड में। 9,202 बिल 9,202। ऐसा है। दुल्हन निकली है आपके सामने, देखिए अपनी दुल्हन को। ये पट्टी कटो इसमें कागज में आराम, कागज का पट्टी है। पट्टी नहीं की बहुत सॉफ्ट है, इसका बहुत सुंदर है और मुलायम की है बहुत। हाँ बहुत मुलायम है यार, नर्म। मुलायम की का मतलब होता है कि उंगली आदमी की थकेगी नहीं, कितना भी बजाओ, पूरा दिन बजाते रहो तो भी उंगली इसकी थकती नहीं है। ये देखिए इसमें हमने पावर लगाया तो ये चालू हो गया है। और ये डायरेक्ट हमने बोर्ड से पावर लगाया, मतलब इलेक्ट्रॉनिक से डायरेक्ट हमने पावर लगाया इसमें। इसको जब हम कीबोर्ड उसमें पीसीओ में इसको हम जब शिफ्ट करेंगे तभी मालूम पड़ेगा। ये देखिए ये टेम्पो इसका ये चल रहा है, ये नंबर है और ये जल रहे सब है। और की जो है इसका बहुत ही मुलायम की है। मैं पहले डर रहा था कि मालूम नहीं कैसा होगा, खट खट आएगा ऐसा, लेकिन एकदम मुलायम की, ज़रा भी आवाज़ नहीं आया दबते टाइम। जो सस्ते कीबोर्ड होते हैं उनका आवाज़ आता है दबते टाइम खड़ ऐसा, लेकिन इसका ज़रा भी आवाज़ नहीं आता, एकदम मुलायम कीज़ है, बहुत ही प्यारी की स्वीट कीज़ है इसका। और अब आप ये सोचते होंगे और हर आदमी के मन में ये सवाल आता है कि ये इतना छोटा कीबोर्ड है तो ऊंचा कैसे बजेगा, ये मतलब ऊंचा कैसा बजेगा। जैसे एक्टिव 3 है, ये 2 एक्टिव है आपके सामने, इसमें 2 एक्टिव है और 3, 4, 5 एक्टिव, तो वो ऊंचा वहाँ तक कैसा बजेगा, ऊंचा अगर बजाना पड़े तो इसमें ये सिस्टम दिया गया है। देखिए आप, ये देखिए इसमें सिस्टम दिया है, ये देखिए एक्टिव, ये लिखा हुआ है ना एक्टिव, ये देखिए एक्टिव नज़र आता है आपको। ये प्लस करेंगे हम तो तीसरा एक्टिव बजेगा, फिर प्लस करेंगे तो चौथा एक्टिव बजेगा, फिर प्लस करेंगे तो पांचवा एक्टिव तक, मतलब जितना ऊंचा ले जाओ इसको प्लस दबाने का तो ये ऊंचा बजेगा, आगे का एक्टिव शुरू हो जाएगा। और फिर वो प्लस करेंगे, माइनस करेंगे, ये देखिए माइनस करेंगे तो वापस नीचे आ जाएगा। मतलब ऊंचा बजाना हो तो यहाँ से ये प्लस अपन डायल करेंगे तो ऊंचा बजेगा, ये दबाएंगे तो।
और जब स्लो बजाना हो, मतलब नीचे आए सुर उसका, तो माइनस करेंगे तो नीचे आ जाएगा। ये सब पूरा इसमें सिस्टम दिया गया है। बाकी पीसीओ में जब भी हम कंप्यूटर में इसको ज्वाइन करेंगे तो तभी मालूम पड़ेगा कि इसमें क्या क्या सिस्टम है। तो ये सब पैड दिए हैं इसमें, इसमें भी बहुत अच्छे अच्छे सिस्टम दिए हैं। तो ये कीबोर्ड है हमारा, और बाकी दूसरा वीडियो हम आपको पीसीओ में इसको ज्वाइन करके फिर आपको बताएंगे कैसे रिकॉर्डिंग होता है, कैसे ट्यून बनती है, कैसा बजता है, इसमें क्या क्या सिस्टम है, सब आपको मालूम पड़ेगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो भी आने वाला आप तक पहुंच सके।